ये फौजी अपनी पत्नी को सरप्राइज देने आता है, तब देखता है कि इसकी पत्नी किसी गैर मर्द के साथ सो रही होती है। फौजी कहता है इसका मतलब मेरी पत्नी गैर मर्द के साथ सोती है और दोनों का वीडियो बनाकर कमरे से बाहर चले जाता है। फिर अपनी पत्नी को फोन करता है। इधर पत्नी पति का नंबर देख घबरा जाती है। फौजी कहता है साक्षी मैं बाहर हाल में बैठा हूँ, तुम जल्दी से आ जाओ। तब पत्नी अपने बॉयफ्रेंड को छुपने के लिए कहकर बाहर आती है और कहती है अरे आप आने से पहले मुझे कॉल कर दिया होता, मैं कुछ आपके खाने के लिए बनाकर रखती। पति कहता है मैं तो तुम्हें सरप्राइज देना चाहता था, लेकिन तुमने तो अपने आशिक को दिखाकर मुझे ही सरप्राइज कर दिया। पत्नी कहती है अरे आप ये क्या बोल रहे हैं। फौजी कहता है बंद करो तुम्हारा नाटक, और दोनों का वीडियो दिखा देता है। आगे देखने से पहले अगर आप इंडियन आर्मी का रिस्पेक्ट करते हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लास्ट में फौजी अपनी धोखेबाज पत्नी को घर से बाहर निकाल देता है।